देखते हैं, इसकी बिल्डिंग से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये वाकई ही 1904 से बनी हुई है। ये है जी इसका टिकट घर, जो कि बंद पड़ा है। यहाँ पे अंदर भी कोई बंदा नहीं है। ये सीटिंग देखें, ये बेंच भी जो है मुझे लग रहा है ये 1904 के ही बने हुए हैं और अभी तक ये अपनी असल कंडीशन में है। ये इसका हाल है। यहाँ पे बच्चों ने जो है वो इसको प्लेग्राउंड बनाया हुआ है और बड़े मज़े से यहाँ पे जो है वो क्रिकेट वगैरह खेल रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग, अनदर प्लेस। आज मैं मौजूद हूँ अपने आबाई शहर ज़िला झंग में और आपको दिखाने जा रहा हूँ ज़िला झंग का पुराना तारीख़ी रेलवे स्टेशन, जो कि वीरान हो चुका है। अफसोस, सद अफसोस। तो वीरान इसलिए है कि यहाँ पे अब ट्रेन शाज़ो नादर ही आती है। अभी आपको मैं रेलवे स्टेशन दिखाऊंगा, इसकी हाल भी दिखाऊंगा। और ये एक पुराना अंग्रेज़ दौर का रेलवे स्टेशन है। एक वक्त था यहाँ पे ट्रेन जो है वो कराची से लेके रावलपिंडी तक ट्रेन चला करती थी। मैंने ख़ुद जो है वो कराची भी इधर से ही इस रेलवे स्टेशन से सफ़र किया हुआ है, रावलपिंडी का भी किया हुआ है। तो यहाँ पे ट्रेनों की आमदोरफ्त हुआ करती थी। तो आज ये रेलवे स्टेशन तकरीबन वीरान हो चुका हुआ है। कोई एक दो ट्रेन ही यहाँ से गुज़रती है और बाकी सब जो है वो ख़त्म, शुद्ध मंगल बुध। पता नहीं क्यों ख़त्म हुई है, ये अल्लाह जानता है, बेहतर जानता है। रेलवे स्टेशन क्यों वीरान हो गया हुआ है, गवर्नमेंट बेहतर जानती है। इस ट्रेन के ऊपर इस ट्रैक्स के ऊपर ट्रेन क्यों नहीं चलाई जा रही। इस शहर के लोगों का कौन वली वारिस है, समझ नहीं आती। ये तकरीबन शहर ही अल्लाह वारिस है इसका और ये रेलवे स्टेशन का ही अल्लाह ही वारिस है। तो आज मैं दिखाता हूँ ये तारीख़ी रेलवे स्टेशन 1904 में अंग्रेज़ दौर के अंदर ये बनाया गया था रेलवे स्टेशन। अब तकरीबन इसको 1904 में बनाया गया, तो तकरीबन 119 साल, एक सदी, 100 साल से भी ज़्यादा ये पुराना रेलवे स्टेशन है। इसकी बिल्डिंग दिखाता हूँ, इसकी बिल्डिंग की हालत क्या है, इसकी कंडीशन क्या है और रेलवे स्टेशन कैसा दिखने में है। तो वीडियो आगे मज़ीद शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल शराज मलिक को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इस तरह की मज़ीद प्लेसेस जो है वो आपको दिखाता रहूँ, आप तक नोटिफिकेशन मिलता रहे। क्योंकि नोटिफिकेशन इसलिए तब मिलेगा जब आप मेरे बेल वाले आइकॉन के ऊपर भी क्लिक करेंगे। तो चलते हैं, आपको ये तारीख़ी और वीरान रेलवे स्टेशन दिखाता हूँ। ये है जी झंग का रेलवे स्टेशन, जो कि इस वक्त जो है वो वीरान हुआ पड़ा हुआ है। वीरान इसलिए कह रहा हूँ कि एक तो ये हो सकता है कि रेलवे का टाइम नहीं है, लेकिन नहीं, वीरान इस सूरत में है कि यहाँ पे अब ट्रेन जो है वो शाज़ नाज़री जो है वो आती है। यानी कि कोई दिन में एक आध या दो ट्रेनें जो है यहाँ पे आती हैं, जो कि इस वजह से मैं इसको वीरान का जो कह रहा हूँ। एक वक्त था कि यहाँ पे ट्रेनें जो है वो बहुत ही दिन में आती जाती रहती थी, रौनक लगी रहती थी। और इस यहाँ पे तकरीबन ये ट्रैक बहुत लंबा था, जो कि कराची से लेके जो है वो रावलपिंडी तक जो है वो इस ट्रैक के ऊपर ट्रेन आया करती थी। मैंने ख़ुद जो है वो इसके ऊपर सफ़र किया हुआ है, रावलपिंडी तक भी और उसके साथ जो है वो कराची तक भी। तो आपको पाइप नज़र आ रहे हैं, इस पाइप के ज़रिए से ट्रेन के अंदर जो है वो पानी की सप्लाई को दाखिल किया जाता था। ये देखें जी, ये सारा जो है वो सारे पाइपलाइन बिछाए गए हैं, जो कि अब तकरीबन बंद हो चुके हैं। पहले जो है वो जब ट्रेनों की आमदरफ्त यहाँ पे हुआ करती थी, तो यहाँ पे जो है वो ये इन पाइपों के ज़रिए से ट्रेन के अंदर पानी की सप्लाई की जाती थी, जो कि वाशरूम के लिए इस्तेमाल की जाती थी। तो अब देखिए, ये इसकी बिल्डिंग देखे सामने, ये बहुत ही पुरानी बिल्डिंग है, अंग्रेज़ दौर की बनाई हुई बिल्डिंग है। और यहाँ पे इन्होंने एक चीज़ तो देखने को बड़ी अच्छी लग रही है, ये इसके दरमियान में जो है ना, ये देखें, ये बहुत ही खूबसूरत जो है इन्होंने पौधे लगाए हैं, फ्लावर लगाए हैं। यानी कि खूबसूरती तो इसकी अभी भी है, लेकिन जो है ये वीरान हुआ है। रेलवे स्टेशन के दो ट्रैक्स हैं, एक राइट साइड पे है और एक लेफ़्ट साइड पे है। यहाँ पे ये शेड बनाया गया है मुसाफिरों के बैठने के लिए। तो अब तो यहाँ पे ना कोई बेंच नज़र आ रहा है, ना कोई स्टूल है, तो मुसाफिर भी नहीं है, ना जो है वो यहाँ पे कोई ट्रेनें आती हैं इतनी ज़्यादा। मेरे हिसाब से जो पता हुआ है कि यहाँ पे तकरीबन दिन में दो एक ट्रेनें जो है वो उस चलती हैं, एक रात को चलती है या सुबह के टाइम, या दिन में एक आध चलती है, वो भी रावलपिंडी, सरगोदा और इस साइड पे चलती है। तो ये सामने आपको नज़र आ रहा है, ये ब्रिज है। इस रेलवे स्टेशन के एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक के तरफ जाने के लिए एक ब्रिज बनाई गई है। ये जो है
आपको मैं रेलवे स्टेशन दिखा रहा हूँ। ये देखें जी सामने वो रेलवे स्टेशन के ऊपर लिखा हुआ है 1904, यानी कि 1904 का मतलब है, ये देखें मैं आपको ज़रा जूम करके दिखा रहा हूँ, ये आपको नज़र आ रहा है, ये 1904 से ये रेलवे स्टेशन बना हुआ है, यानी कि ये रेलवे स्टेशन अंग्रेज़ दौर का बना हुआ है। अंग्रेज़ और 1947 के अंदर तो पाकिस्तान बना है, तो ये 1904 का बना हुआ है। आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि कितने साल हो चुके हैं इस रेलवे स्टेशन की, इस बिल्डिंग को। अभी मैं सामने देख रहा हूँ तो ये इसकी थोड़ी सी पेंट वगैरह का काम भी कर रहे हैं थोड़ा सा, यानी कि बिल्डिंग थोड़ी अच्छी कंडीशन में, बहुत ज़्यादा खस्ता भी नहीं है। सामने जो है वो मुसाफिर खाना है। तो ये आगे चलते हैं, आपको सामने जो है वो ब्रिज दिखाते हैं, इसके ऊपर से चल के ट्रैक की दूसरी तरफ भी जाते हैं और आपको रेलवे स्टेशन का दूसरी तरफ साइड भी दिखाता हूँ। ये जी हम सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर जा रहे हैं, जो कि हम इस ट्रैक को क्रॉस करेंगे इस ब्रिज के ज़रिए से। इस ब्रिज को बनाने का पर्पस भी यही है ताकि जो है वो लोग दूसरी तरफ आ सके इस ट्रैक के ऊपर चढ़ के। ये आप देख सकते हैं कितनी मज़बूत जो है ये ब्रिज बनी हुई है अभी भी। जैसे कि मैंने बताया है कि 1904 से ये रेलवे स्टेशन बना हुआ है और अभी तक भी ये ब्रिज जो है वो अपनी असल कंडीशन में अभी भी कायम दायम है। ये मैं आपको यहाँ के नज़ारे दिखा रहा हूँ ऊपर से, ब्रिज के ऊपर से रेलवे स्टेशन के, ठीक है। तो ये है जी रेलवे स्टेशन। और अगर आपको मैं ये दूसरी तरफ से दिखाऊं तो ये दूसरी साइड है ट्रैक का। तो आगे हम नीचे जाते हैं और दूसरी ट्रैक पे जाते हैं, वहाँ पे कि जो है आपको इस रेलवे स्टेशन की अंदर वाली साइड दिखाते हैं, मुसाफिर खाना दिखाते हैं जहाँ पे टिकटें वगैरह ली जाती हैं, वो वाली साइड देखते हैं और किसी से पता करते हैं कि यहाँ पे ट्रेन कितनी ट्रेनें आती हैं, कौन कौन से रूट पे चलती हैं। ये आप देख सकते हैं, इसकी बिल्डिंग से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये वाकई ही 1904 से बनी हुई है। ये है जी इसका टिकट घर, जो कि बंद पड़ा है, यहाँ पे अंदर भी कोई बंदा नहीं है। और यहाँ पे ये सारी इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है और कुछ टाइम टेबल लिखा है रेलवे स्टेशन का। टाइम टेबल रेलवे स्टेशन कराची के लिए, बरस्ता रावलपिंडी हवेलियों के लिए रात को 2 बजे जो है वो यहाँ पे ट्रेन चलती है। और ये आप इसका मुसाफिर खाना की सीटिंग देख सकते हैं, ठीक है। यकीनन ये एक बहुत ही पुरानी और तारीख़ी बिल्डिंग है, 1904 की बनी हुई है और अभी भी देखें जो है ये बहुत ही मज़बूत और अच्छी कंडीशन के अंदर है, खस्ता हाल नहीं है, कहीं से टूटी हुई भी नहीं है। ये मैं आपको इसकी साइड दिखा रहा हूँ, ये सीटिंग देखें। ये बेंच भी जो है मुझे लग रहा है ये 1904 के ही बने हुए हैं और अभी तक ये अपनी असल कंडीशन में है। ये इसका हाल है जिसे मुसाफिर खाना कहा जाता है। यहाँ पे मुसाफिर इंतज़ार करते हैं। सामने वो रूम है, वो पार्सल गोदाम का रूम है। और इसकी बैक साइड पे अगर आपको दिखाऊं तो ये जो रेलवे स्टेशन का ये हिस्सा है पार्किंग वाला, यहाँ पे बच्चों ने जो है वो इसको प्लेग्राउंड बनाया हुआ है और बड़े मज़े से यहाँ पे जो है वो क्रिकेट वगैरह खेल रहे हैं। यहाँ पे देखें तो जो हिफाजती इक़दामात किए जाते हैं आग को बुझाने के लिए, ये कुछ बाल्टियाँ पड़ी हैं जिसके अंदर पानी या रेत वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है आग बुझाने के लिए इनका था। और ये वाले हिस्से में अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे जो है ये हैंडल जो नज़र आ रहे हैं, ये एक्चुअली जो है वो ये सिग्नल्स होते हैं, इनको कंट्रोल करने के लिए, ऊपर नीचे करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये इसकी जो है वो रेलवे स्टेशन टिकट कलेक्टर इंक्वायरी ऑफिस का दफ्तर है। ये असिस्टेंट स्टेशन मास्टर का ये दफ्तर है। और वैसे तो इसको बड़ा पौधों से जो है वो बड़ी खूबसूरती से बनाया गया और यहाँ पे पेंट का काम भी जारी है। लेकिन जो है मसला मेन मजर ये है कि यहाँ पे स्टेशन के ऊपर ट्रेनें बहुत कम आती हैं।
यहाँ पे देखें जी, एक कंटीन भी देखने को मिली है। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं इस कंटीन के ऊपर कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं है। जब ये कंटीन बंद है तो इसका मतलब है कि यहाँ पे ट्रेनों की आमदरफ्त बिल्कुल ना होने के बराबर है। इसके साथ ही ये डिस्ट्रिक्ट मेल ऑफिस इसका जो है वो, जहाँ पे डाक वगैरह पार्सल वगैरह का जो इनका सिस्टम होता है वो है। ये देखें जी, ये वो निज़ाम है। अब ये मैं आपको सारा इसका यहाँ से दिखा रहा हूँ व्यू। ये है जी रेलवे स्टेशन वैरान, झंग का वैरान रेलवे स्टेशन।